अश्विन के रिटायरमेंट की बात आ गई, इसलिए शायद कहानी जो थी वो और पलट गई। लेकिन इस ड्रॉ में इंडिया की जीत है। बार बार मैं कह रहा हूं कि ये ड्रॉ बहुत स्पेशल है, क्योंकि पहले 3 दिन तक तो हम इस मैच में कहीं थे ही नहीं। पहला दिन बारिश की वजह से धुल गया, दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया ने तगड़ी पिटाई की। इंडिया आती है और फ्लॉप हो जाती है। इंडिया की बल्लेबाजी बहुत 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 खराब होती है, लेकिन फिर इंडिया कमबैक करती है। कमबैक राहुल और जड्डू कराते हैं। और अब बुमराह के साथ सिराज के विकेट देखना, क्योंकि जो 7 विकेट गिरे हैं उसमें 3 विकेट बुमराह ने लिए, 2 सिराज ने, 2 आकाशदीप ने। ये देखना सुखद है, ये देखना सुखद